हेलो हाय गाइस, वेलकम टू लव आर्ट एंड फैमिली। मैं हूँ रीनू सिंह और आज हम बनाने वाले हैं नेचर रंगोली। तो इसमें मैंने बैकग्राउंड में एक बहुत प्यारा सा कलर यूज़ किए हैं और डूबता हुआ सूरज भी बनाया है, सनसेट बनाया है मैंने, और थोड़े बहुत पेड़ वगैरह भी बनाए हैं। तो आप बने रहिए मेरी वीडियो के साथ और इन्जॉय कीजिए रंगोली वीडियो। और मैं आपसे मिलती हूँ वीडियो के एंड में।
तो अब चल रहा है हमारी वीडियो का लास्ट टचअप। तो हमारी वीडियो देखने में कुछ ऐसी लग रही है। तो आई होप गाइस आपको मेरी रंगोली पसंद आई होगी, और अगर आपको पसंद आई है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर एंड सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय। टाटा।